Hello students, today we discuss chapter 3 of your book history, and the name of the chapter is In the Earliest Cities. So in this chapter we discuss about the earliest city which were found by the archaeologist. So let me start, that is your In the Earliest City. Now first of all, when we discuss about this chapter, so we study here the story of Harappa. Now what was it? That is, if you'll see, whenever you see a old building, so that building have a story to tell. जब भी आपको एक पुराना ढांचा या पुराना खंडहर देखते हो या पुराने कोई बिल्डिंग देखते हो तो उसकी एक अपनी स्टोरी होती है, ठीक है. अप्रॉक्सीमेटली 150 years ago, आपको पता है कि जो रेलवे इंडिया में, जब रेलवे की शुरुआत हुई थी, रेलवे का एक्सपेंशन हुआ था, तो वो 1850 के आसपास, मीन्स आज से कोई 170 साल पहले अगर हम बात करें तो 100 अबाउट अराउंड 150 ईयर्स एगो, जब रेलवे लाइंस वर लेड डाउन फॉर द फर्स्ट टाइम इन पंजाब. नाउ व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट दिस पंजाब, एक्चुअली दिस पंजाब दैट लाइज इन पाकिस्तान, प्रेजेंट पाकिस्तान, एज यू नो दैट आफ्टर द पार्टीशन ऑफ इंडिया इन 1947, दैट इज इंडिया वॉज पार्टीशन इन टू टू. One is India and second is Pakistan. The second part is Pakistan. So I am talking about that Punjab. So whenever this means, this is a story when 150 years ago when railway was laid down. So the engineer, jo engineers hai, the engineers stumbled upon the site of, now whenever they reached that site, site of Harappa, means that is in Punjab. So they stumbled upon the site of Harappa, jo that is which is in the present day Pakistan, jo ki abhi presently Pakistan mein hai, theek hai. Matlab unko ek thokar lagi, unko jo mila jab wo railway line ko expand kar rahe the, usko lay down kar rahe the, to unko kya cheez mili. Now what was it actually? It was a rich source of ready-made. अब क्या था ये? This was a ready-made of high quality bricks. Bricks होते हैं आपकी ईंट, जो अच्छी quality की जो bricks थी उनका एक टीला था. So they carried off thousands of bricks from the walls of the old building of the city to build railway lines. तो उन्होंने क्या किया, वो जो ईंटें थी, जो इतनी high quality की जो bricks थी, उनका उन्होंने use किया किसके लिए, railway line को बनाने के लिए. So many buildings were completely destroyed. Means why? Actually, they used these bricks to expand or to lay down the railway line. ठीक है? Then you can see that is about 80 years ago. Archaeologists found the site. अब archaeologists, मैंने कहा कि जो इतिहास में जाते हैं, जो past में जाते हैं, जो पुरानी चीजों को find करते हैं, तो उनको क्या मिला? एक site मिली. And what was that site? That is, it was realized that this was one of the oldest city in the subcontinent. अगर हम Asian continent की बात करें, उसके जो subcontinent है जिसमें India है, तो ये उसकी सबसे oldest site थी, सबसे पुरानी थी, ठीक है. This was the first city to be discovered. All other sites from where similar buildings, ठीक है, were found were described as Harappan. और ये सबसे पुरानी building जो यहाँ पे मिली है, तो इस site का नाम क्या था? That was Harappa और Harappan, ठीक है. और ये जो साइट्स थी, दी साइट्स, दे वर डेवलप अबाउट, अगर हम बात करें 4700 इयर्स एगो. नाउ यू कैन सी कि अगर ये जो साइट्स मिली हैं, तो इन साइट्स को कब डेवलप किया गया था? इन साइट्स को डेवलप किया गया था 4700 इयर्स एगो. तो ये कितनी पुरानी थी, और कितनी, यू कैन सी कि ये जो ब्रिक्स यूज़ की गई, ये कितनी फाइन क्वालिटी की होंगी, कि जिनको तकरीबन 4700 इयर्स एगो पहले उनको यूज़ किया गया था, उनको कंस्ट्रक्शन में यूज किया गया था. नाउ द क्वेश्चन दैट अराइजेस ओवर हियर, दैट ओल्ड बिल्डिंग्स आर पुल्ड डाउन टू मेक वे फॉर न्यू कंस्ट्रक्शन. नाउ डू यू थिंक इट इज इंपॉर्टेंट टू प्रिजर्व ओल्ड बिल्डिंग? अब क्वेश्चन ये है कि आप भी देखते हो, अपने सराउंडिंग में देखते हो कि लोग क्या करते हैं, जो पुराने घर हैं, पुराने बिल्डिंग्स हैं, उनको क्या करते हैं, पुल डाउन करते हैं, उनको गिरा देते हैं और उसकी जगह एक नया कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं. तो क्वेश्चन ये है कि डू यू थिंक इट इज इंपॉर्टेंट टू प्रिजर्व ओल्ड बिल्डिंग, कि पुराने बिल्डिंग्स को प्रिजर्व करना जरूरी है? अगर मान लीजिए आपके घर में कोई पुरानी बिल्डिंग है, हम उसको गिरा देते हैं और उसी जगह एक नया ढांचा बना लेते हैं, सो व्हाट आर योर व्यूज एंड व्हाट आर योर थॉट्स? सो यू हैव टू राइट योर ओन थॉट्स. ओके,
नो वट वॉज स्पेशल अबाउट दीज साइट्स दीज सिटीज़। ओके अब ये जो सिटी थे उनके बारे में स्पेशल क्या था, इनकी स्पेशलिटी क्या थी। ठीक है, बहुत सारी सिटीज दे वर डिवाइडेड इनटू टू और मोर पार्ट्स। ठीक है, ये जो जितने भी सिटीज थे उनको दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। ठीक है, एंड द पार्ट ऑफ द वेस्ट वॉज स्मॉलर बट हायर, मीन्स जब हम ईस्ट और वेस्ट की बात करते हैं तो जो इसका वेस्ट वाला पार्ट था वो क्या था, दैट वॉज स्मॉलर बट हायर। हायर क्या होता है, ऊंचा। ठीक है, सो आर्कियोलॉजिस्ट डिस्क्राइब दिस एज द सिटेडेल, मीन्स द आर्कियोलॉजिस्ट डिस्क्राइब दिस एज सिटेडेल, मीन्स सिटेडेल मतलब गढ़, जो एक गढ़ होता है। ठीक है, सो क्या बोला कि जो बेस्ट वॉज द स्मॉलर बट हायर, हायर मीन्स सो दैट इज वाई आर्कियोलॉजिस्ट ने उनको क्या बोला कि ये गढ़ था। ठीक है, सो जनरली द पार्ट ऑफ द ईस्ट वॉज लार्जर वट लोअर, मीन्स कि दो पार्ट में डिवाइड थे जो बहुत सारे सिटीज जो थे, एक वेस्ट पार्ट था एक ईस्ट पार्ट था। वेस्ट पार्ट जो था वो स्मॉलर था लेकिन हायर था, तो इसलिए आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या बोला, देवर कॉल्ड एज ए सिटाडेल। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, देवर नॉट, उसको गढ़ बोला गया। ठीक है, और जो ईस्ट वाला पार्ट था वो क्या था, ईस्ट वॉज लार्जर, ठीक है, वट क्या था, लोअर। लोअर का मतलब होता है नीचा। ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड एज, दिस इज कॉल्ड द लोअर टाउन। ठीक है, मतलब निचले वाला हिस्सा उसको बोला गया लोअर टाउन बोला गया। सो ऑफली द वॉल्स ऑफ द बेकड ब्रिक, ब्रिक होता है नंगी आपकी जो पकाई गई ईंटें थी, पक्की ईंटें थी, वर बिल्ट अराउंड ईच पार्ट। ठीक है, जिसको बोलते हैं बाउंड्री वाल, वो वाला ईच पार्ट। ठीक है, द ब्रिक्स वर सो वेल बेक्ड दैट दे हैव लास्टेड फॉर थाउजेंड्स ऑफ ईयर। अर्लियर वी डिस्कस कि ये जो इंजीनियर्स थे, वेन एवर दे वर लेडिंग दे वर लिंक्ड ऑन द रेलवे लाइन, तो जो उनको ये ब्रिक्स मिली हैं वो कितनी, वो 4700 ईयर्स एगो, मीन्स थाउजेंड्स ऑफ ईयर एगो, मीन्स कितना लंबा, मतलब हजारों साल चल सकती थी। ठीक है, एंड द ब्रिक्स वर लेड इन द इंटरलॉकिंग पैटर्न, मीन जब वो उनको लगाया जाता तो इंटरलॉक किया जाता ताकि वो टूटे ना, मतलब एक के बीच में दूसरे को लॉक किया जाता था, एंड दैट मेड द वॉल स्ट्रॉन्ग। उससे क्या होता था, जो वॉल है वो स्ट्रॉन्ग होती थी। ठीक है, तो ये उसके बारे में बताया गया है कि जो इंटर थी बहुत पकी हुई थी, हजारों साल चल सकती थी, और उनको इंटरलॉक किया जाता, एक के बीच में दूसरी को हुक किया जाता था। एंड इन सम सिटीज स्पेशल बिल्डिंग्स वर कंस्ट्रक्टेड, ठीक है, ऑन द सिटाडल। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अभी आपको एग्जाम्पल दिखाएंगे मोहनजोदड़ो, अ वेरी स्पेशल टैंक, टैंक जिसमें हम पानी को स्टोर करते हैं। ठीक है, उसकी बात कर रहा है, टैंक वो टैंक विच आर्कियोलॉजिस्ट कॉल द ग्रेट बाथ, ठीक है, वॉज बिल्ट इन दिस एरिया, इस एरिया के बीच में जो उनको जब खुदाई हुई है तो उनको ये भी मिला है ग्रेट बाथ, जो सिटाडल में मिला है उनको। ठीक है, एंड दिस वॉज कॉल्ड, दिस वॉज लाइंड विद ब्रिक्स कोटेड विद प्लास्टर, और जैसे हम आजकल मकान बनाते हैं, चुनाई करते हैं, ईंटें लगाते हैं, ब्रिक्स लगाते हैं, उसके बाद हम उसमें क्या करते हैं, प्लास्टर, सीमेंट और रेत से प्लास्टर कर देते हैं। ठीक है, ताकि वो बिल्कुल स्मूथ बन जाए, एंड मेड, और उसके बीच में हम पानी को स्टोर कर लें। ठीक है, दैट मेड वाटर टाइट विद अ लेयर ऑफ नेचुरल तार। ठीक है, देयर वर स्टेप्स लीडिंग डाउन टू इट फ्रॉम टू साइड्स, और इसके बीच में जाने के लिए दोनों तरफ से सीढ़ियाँ होती थी नीचे उतरने के लिए, ताकि पानी जब डाउन चला जाए तो उसको भरने के लिए। वाइल देयर वर रूम्स ऑन ऑल साइड्स, और उसके दोनों तरफ क्या होता था, कमरे होते थे। वाटर वॉज प्रॉबली ब्राउट इन द फॉर्म ऑफ वेल, ठीक है, फ्रॉम अ वेल, कुएं में से पानी निकाला जाता था। ठीक है, एंड ड्रेन आउट आफ्टर यूज, और उसके बाद उसको क्या, ड्रेन, नाली से ड्रेन बाहर निकल जाता था। परहैप्स इंपॉर्टेंट पीपल टुक अ डिप इन दिस टैंक ऑन स्पेशल ओकेजन, जैसे होता है ना स्पेशल ओकेजन होते हैं आपके, हमारे कोई फेस्टिवल्स होते हैं, जैसे हमारा गुरुपर्व होता है, बैसाखी होता है, तो क्या करते हैं लोग, उसमें डुबकी लगाते हैं, डिप करते हैं, नहाने जाते हैं। तो उस तरह से क्या था, एक बहुत बड़ा ग्रेट बाथ था और उसके दोनों तरफ सीढ़ियाँ थी उसके उतरने के लिए। ठीक है, एंड अदर सिटीज सच एज कालीबागान एंड लोथल हैड फायर ऑल्टर्स, ठीक है, वेयर सेक्रीफाइसेस मे हैव बीन परफॉर्म, सेक्रीफाइस होता है जहाँ बलिदान, बलि दी जाती थी, उसको सेक्रीफाइस। ठीक है, एंड सम सिटीज लाइक मोहनजोदड़ो, हरप्पा एंड लोथल हैड एलेबोरेट स्टोर हाउसेज, और यहाँ पे क्या थे, इनके स्टोर हाउसेज भी थे। ओके, सो आई विल शो यू द मैप एंड यू कैन सी इन टू दिस मैप, नाउ यू कैन सी दिस इज हरप्पा, ठीक है, दिस इज मोहनजोदड़ो। ठीक है, और यू कैन से जो भी जिसकी अपने बात करी है, ठीक है, ये प्रेजेंट डे कहाँ पे हैं, दे आर प्रेजेंट, प्रेजेंटली दे आर इन द पाकिस्तान, और अभी एक लोथल की बात हुई थी, ये लोथल है जो आपके इंडिया में है, गुजरात में है। ठीक है, ये आपका सुरकुतारा है आपका, देन ये धोलबीरा, ये आपके इंडिया के बीच में है, और ये बाकी की जो साइट सब ने यहाँ पे जो बात करी ये क्या है, ये सारी की सारी आपके पाकिस्तान।